वेलकम टू मीता रेचल्स यंग इंडिया किचन। नज़रों में ख्वाब सजाना ज़िंदगी है, रब से दुआ मांगना बंदगी है। जो ज़िंदगी मिली है हमें वो हमेशा खूबसूरत और आबाद रहे। और जब भूख लगे हमें तो एक प्लेट पोहा मिले। तो चलिए मिलकर बनाते हैं पोहा, जो महाराष्ट्र की एक खास डिश है।